यह मुर्गी अपने सभी बच्चों को बटोरती है, लेकिन एक काम हो जाता है तो इधर उधर किधर है ढूंढने लगते हैं, लेकिन यह साला घास में छिप जाता है। तभी सभी को लेकर माइग्रेशन के लिए चल जाती है, क्योंकि सर्दियों का मौसम आ रहा था और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में साला ठंड इतना बढ़ जाता है मैं बाबा टिल्लू तो ये कि टेम्परेचर फेल हो जाता है। तभी ये कौवा भी अपना बोरिया बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। बिस्तर लेकर चला जाता है, लेकिन चिड़िया लोग अपना घोंसला लेकर ही उड़ जाती है और ये मैं आसमान की घर पे चलो। और जो सब बचा हुआ पक्षी वह भी चल जाती है। लेकिन तभी एक चिड़िया पिंजरे में फंस जाती है और उसी को लेकर उड़ने लगती है।